नमस्कार आपण पाहता एटीएन मराठी न्यूज आपण सध्या अहमदपूर शहरातील सावरकर चौकामध्ये नगर परिषद प्रशासनाकडून आज आना पार्किंग, पार्किंग आ, या ठिकाणी प्रत्यक्ष अनधिकृत पार्किंग पार्किंग बेशिस्त आणि जो अतिक्रमण आहे या संदर्भात प्रत्यक्ष कारवाई होत आहे माझ्यासोबत नगर परिषदेचे जे मुख्याधिकारी त्या ठिकाणी नमन गोयल सर उपस्थित आहेत त्याचबरोबर पोलीस प्रशासनाच्या वतीने ही संयुक्त कारवाई केली जात आहे त्यांच्या प्रतिक्रिया आपण जाणार सर काय सांगतात या कारवाई संदर्भात आ, नगर परिषद अहमदपूर आणि बरेच तक्रार आमच्याकडे आले होते कि आ, जे मुख्य मार्केट आहे तिकडे रोडवर आणि अनाधिकृत जागावर लोक गाडी थांबतात आणि नॉर्मल जे फायवर लोक चालतात त्यांच्यासाठी जागा नाही आहे तर त्यामुळे आम्ही एक संयुक्त कारवाई केलेली आहे हे सगळे जागा बोकडा करून इकडे एक पायवर जे लोक चालतात त्याच्यासाठी पेडेस्ट्रियन साठी एक मोकळा जागा केलेली आहे आणि पार्किंग साठी पण एक वेगळी जागा केलेली आहे हे आमच्या एक एक संयुक्त कारवाई आहे आणि पुढे आमचे पोलीस नवदीप बोलणार त्याचबरोबर आपल्या सोबत पोलीस प्रशासनाची जी मदत घेतली ते माझ्यासोबत आय पी एस नवदीप अग्रवाल सर आहेत आणि या कारवाईमध्ये त्यांचा प्रत्यक्ष सहभाग आहे त्या संदर्भात आपण त्यांच्याशी जाणून घेणार आहोत सर नेमकी कारवाई काय आहे आणि आपली काय मदत होणार आहे या कारवाईमध्ये सबसे ज्यादा प्रॉब्लम जो है वो है कि यहाँ पर ट्रैफिक के बहुत सारे एक्सीडेंट्स होते थे बहुत सारे छोटे मोटे कभी ऑटो आ जाए कभी कोई तो कुछ आ गया बिकॉज क्या है कि अगर वो उनका जो जगह है वहां खड़ी नहीं करोगे पीछे खड़ोगे तो पीछे का एक्सीडेंट करेगा तो बहुत दिक्कत हो रही है आस के लोगों को और इवन चलने वाले लोगों को तो हमने डिसाइड किया एक साथ मिलकर की जो एक लाइन बनाएंगे उस लाइन में जहां तक तो लाइन है वहां पर बिल्कुल भी सिर्फ पेडेस्ट्रियन चलेंगे कोई भी और चलने का नहीं है उससे पहले भी जो बाकी अपने जो रेडी वाले हैं फिर किराए वाले हैं वो लोग और आगे जगह खड़े करते हैं तो जगह पूरी है भरपूर जगह है हमारे पास पार्किंग साथी भी और उसके लिए भी लेकिन वो क्या रहा है कि वो भी आगे कर रहे हैं पार्किंग वाले वहां तक आ रहे हैं तो वो नहीं हो पा रहे है। तो इसीलिए वो डीमार्केशन करके ताकि हम स्ट्रिक्टली करेंगे यहां से वाला जो है हम कार्रवाई करेंगे आज ही के दिन हमने तीस फाइन लगा दिए तीस कार्रवाई कर दी है इन एक घंटा तो वो बहुत फर्क पड़ेगा और पीछे का जो फाइन है वो म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन मिलके उनको ताकि उनकी जगह भी पता लगे किसी को कोई अन्याय भी नहीं हो रहा सबको बस अपनी जगह बतानी है इसमें कोई नुकसान नहीं है बट एक प्रॉपर मैकेनिज्म नहीं था वो हम फॉलो करनी इससे इस पहले भी आई पी पे निकेतन कदम आ, सर थे उन्होंने भी यहाँ पे कार्रवाई की थी और उसके बाद सिर्फ एक आठ दस दिन के बाद पूरा आ, वैसे के वैसे ही हो गया उसके लिए आप बहुत क्या करने वाले के? जाके इसके बाद आगे की कार्रवाई कर, ना करने को रेगुलरली हम ये कोशिश कर रहे हैं कि दोनों जो पीक आवर्स हैं उसमें हमारी पेट्रोलिंग टीम रहेगी पुलिस की भी और म्यूनिस्पल वालों की उनकी हम ड्यूटी लगाएंगे मेन पॉइंट पे और उसके बाद मैं खुद और नमन साहब खुद हम लोग आएंगे बीच बीच में और उसके बाद जितने भी मैक्सिमम एक्शन लेंगे थोड़ा हम ये भी कोशिश कर रहे हैं कि टोइंग मशीन आ पाए तो टो करके लेके जाएंगे गाड़ी अपनी अपनी जगह को ताकि अगर एक दो हफ्ते भी होता है तो लोगों को अभी तो आइडिया ही नहीं है कि लाइन कहाँ पर है सब लाइन रहती है लेकिन किसी को पता नहीं है तो कोशिश कर सकते हैं होप इज अ वेरी गुड थिंग ना तो कोशिश करेंगे तो होगा अगर सोचेंगे नहीं होगा तो कभी भी नहीं होगा कार्रवाई के कार्रवाई के दरमियान पॉलिटिकल लोगों के फोन आए जाएंगे जो यहाँ पे फ्रूट के जो गाड़े है जो फ्रूट के व्यापारी है

तो उसमें कोई दिक्कत किसी को आने नहीं चाहिए मेरे को लगता नहीं अगर अगर आएगी तो हम बात करके एक साथ सोल्व करेंगे अब कोई ना वो हमारे दुश्मन ना हम उनके दुश्मन है कोई किसी का दुश्मन नहीं है तो एक साथ करेंगे तो होगी कार्रवाई आप सबका सपोर्ट मिलेगा तो होगा होगा क्यों नहीं होगा एक अपन पता है कि सर्व कार्रवाई मध्य प्रशासन व्यापारी समन्वय साधला जा रहा है समन्वय साधन आ, या ठिकाणी जे होणारी कारवाई आहे यामधून कुणाचं नुकसान होणार नाही याची दक्षता घेतली जाणार आहे अशाच नवनवीन बातम्या आणि साठी पाहत राहा गणेश मुंडेसर मी भीमराव कांबळे अहमदपूर जिल्हा लातूर